अगर आपका बेबी बार बार सर्दी खांसी से परेशान रहता है तो ये जरूर जानिए। नाक बहना, नाक बंद होना, हल्की खांसी, ये छोटे बच्चों में कॉमन सिम्टम्स हैं। अक्सर ये वायरल इन्फेक्शन होता है और बेबी का इम्यून सिस्टम सीख रहा होता है। घर पर ब्रेस्ट फीडिंग जारी रखें, नॉर्मल सैलाइन ड्रॉप्स इस्तेमाल करें और धुएं से दूर रखें। लेकिन अगर तेज बुखार, सांस की दिक्कत या दूध कम पीना दिखे तो डॉक्टर से तुरंत सलाह लें। ऐसी बेबी हेल्थ जानकारी के लिए फिट एंड हेल्दी इंडिया को फॉलो करें और सब्सक्राइब करें।